क्या आप जानते हैं कि इंजन क्या होता है? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय पटेल। आज का टॉपिक है इंजन क्या होता है। इंजन वह मशीन होती है मेरे दोस्तों, जो ऊर्जा के किसी भी रूप, चाहे वो पेट्रोल हो, डीजल हो, सीएनजी हो, ऊर्जा के किसी भी रूप को मैकेनिक कार में बदलता है, उसे इंजन कहते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और मुझे फॉलो करें। मिलते हैं जल्द ही अगली वीडियो में। नमस्कार।